हेलो दोस्तों, तो स्वागत है सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम अपने नन्हे मुन्ने बच्चों के साथ करने जा रहे हैं इंग्लिश की एक मजेदार पोएम जो हमें गिनती भी सिखाएगी। और इस पोएम का नाम है 1 2 बकल माय शूज। तो इससे बच्चों की एक पोएम की एक्टिविटी भी हो जाएगी, वो इंग्लिश में 1 2 के बारे में भी अच्छे से जान जाएंगे। बच्चों तैयार है आप लोग करने के लिए? यस सर। अच्छे से करेंगे ना? यस सर। 1 2 बकल माय शूज। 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 3 4 shut the door. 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 5 6 pick up the sticks. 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 7 8 lay them straight. 7 8 Lay them straight. 7 8 lay them straight. 7 8 let them stay. 9 10 a big fat hen. 9 10 big fat hen. 9 10 a big fat hen. 9 10 a big fat hen. वेरी गुड, जरूर कर दो। बिग फैट hen माने एक मोटी सी मुर्गी। क्या? मोटी सी मुर्गी। हाँ, मतलब हमारे पास क्या 9 10 9 10 और हमारे पास क्या है बहुत मोटी सी मुर्गी। बिल्कुल 100 में आज इतनी मोटी है ना। चलो आप लोग मजा आया? यस सर। चलिए बहुत अच्छे। देखा दोस्तों, आपने बच्चों को हमने करा दी एक मजेदार पोएम भी और उसके साथ साथ उन्हें याद हो गई इंग्लिश में गिनती। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में किसी नई एक्टिविटी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।